Gadkari ji, you're known to be a positive person. In your first term, you were called Road Curry because of the number of roads that you were setting up. You set such a punishing pace for road construction. Now there are reports that you have been told to slow down. There were stories that came out कि प्राइम मिनिस्टर्स ऑफिस ने गडकरी जी को कहा है कि नेशनल हाईवेज अथॉरिटी ऑफ इंडिया को री एग्जामिन करिए, योर एबिलिटी टू पुट equity into road constructions, converted into an asset management company. लोगों ने कहा कहीं ना कहीं गडकरी जी को डाउनसाइज किया जा रहा है. क्या ये सही है? ये 100% झूठ है. सही का तो सवाल ही नहीं उठता. मैं आपको एक बात बताऊं क्या हुआ. एक किसी इंडिपेंडेंट व्यक्ति ने प्रीमियमो में एक 1300-1400 पेजेस का एक प्रेजेंटेशन दिया. 1400 पेजेस. हाँ, और इतना बड़ा है. और वो देते समय उसने सुझाव दिया कि NHAI रोड कंस्ट्रक्शन में आप मोनेटाइज कर दे पूरा. ये सजेशन के आने के बाद उसमें बाकी भी डिपार्टमेंट को सलाह था. 7 डिपार्टमेंट को PO ने उस फाइल की जिरोक्स करके और प्रधानमंत्री ने कहा कि इनको भेज दो विचारार्थ. तो ये हमारे यहाँ फाइल आई. हमारे यहाँ हमने उसको पकड़ा. हमारे यहाँ के इंजीनियर ने उसकी फोटोग्राफ्स निकाल कर सोशल मीडिया में डाल दिया. और वो जो बातें आई उसके कारण मीडिया और मैं नाराजी यानी कोई तथ्य न होते हुए भी मीडिया ने उसको उछाल दिया. और फिर मैं मुंबई आया और मैंने इसी होटल में शायद ऑल बैंकों के चेयरमैन के साथ मैंने मीटिंग कराई इसी होटल में अभी एक 25 दिन पहले. और मैंने सब क्लियर किया. यह है कि ये 100% झूठ है. अभी भारतमाला प्रोजेक्ट 9.5 लाख करोड़ का था. 65,000 करोड़ की टोटल उसमें लेंथ है. उसमें 24,000 किलोमीटर फर्स्ट इसमें है, फर्स्ट पार्ट में है. अब उसको लैंड एक्विजिशन कॉस्ट जो प्रोजेक्ट कॉस्ट की 15% लगती थी वो 40% लग रही, वो बढ़ गई है. और ऐसे स्थिति में 9.5 लाख करोड़ अभी जो उसकी कीमत 15 लाख करोड़ तक जाएगी. 1 रुपया सरकार ने नहीं दिया फाइनेंस मिनिस्ट्री भारतमाला के लिए. NHAI की अपनी ताकत इतनी जोरदार है और कम से कम मुंबई में लोग मेरे ऊपर विश्वास रखेंगे. ये वर्ली बांद्रा सीलिंग प्रोजेक्ट, ये 55 उड्डान पुल, ये मुंबई पुणे एक्सप्रेस हाईवे, ये सब पब्लिक के पैसे से हुआ. तो आज मैं इतना पैसा मेरे पास है, मैं फिर आत्मविश्वास के साथ आपको बता रहा हूँ. और आप जैसे पत्रकार शायद मेरी छानबीन कर ले. मैं आपको चैलेंज नहीं करता, केवल प्रार्थना करता हूँ. अभी मैंने पिछले रेजिम में 17 लाख करोड़ के काम अवार्ड किए हैं. आपको राजदीप ये जो आप बताया रोड का, ये JNPT मुंबई में है. इसका प्रॉफिट 1700 करोड़ है साल का. पोर्ट सेक्टर में 7,000 करोड़ मिले और बजट था 800 करोड़ का. और मैंने 5 साल में काम किया 6.5 लाख करोड़. मैं लिस्ट दूंगा आपको. और अब रोड सेक्टर में 11 लाख करोड़ के काम हुए. और इसलिए NHAI AAA रेटिंग है. NHAI के पास पैसे की कोई कमी नहीं है. लैंड एक्विजिशन, यूटिलिटी शिफ्टिंग, 80% लैंड एक्विजिशन में हम अपॉइंटमेंट डेट नहीं देते. उसमें थोड़े से इन्वायरमेंट फॉरेस्ट प्रॉब्लम आते रहते हैं. और हम लोग बहुत स्ट्रांग फुट पर खड़े हैं. और मेरा पूरा विश्वास है कि हमारी फाइनेंशियल पोजीशन बहुत स्ट्रांग है. ये जो बातें आपने की, जो किसी अखबार से पढ़कर आपने बताया होगा, ये 70-80% नहीं, 101% झूठ है. Okay.